पूरा आ जाएगा। दोस्त यहाँ पर बच्चे जो हैं वॉलीबॉल खेल रहे थे, अभी तो मैं इनके साथ थोड़े से खेलूँगा। फेंको। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करता हूँ आप सब खैर खैरियत से होंगे। तो आज का व्लॉग करते हैं शुरू। माशाल्लाह आज जो है जुम्मा है और टाइम 1 के नज़दीक हो चुका है, जुम्मे की अज़ानें हो रही हैं। तो अभी मैं इधर आया था अपनी कबूतरों वाली हवेली में, क्योंकि जो इस कबूतरों का मालिक है वो गया हुआ है कैमल को लेकर मेले में, और माशाल्लाह उसने जो है कैमल बेच दिया है। और अभी मैं देखूँगा कि किसी ने यहाँ इसको दाना पानी गेरा है या नहीं, तो किसी ने खोल तो दिए हैं। तो दोस्तों माशाल्लाह कबूतर किसी ने खोल दिए थे, पानी भी इनको किसी ने घेर दिया और कबूतर भी खोल दिए हैं। माशाल्लाह 2 कबूतर ऊपर बैठे हैं। और दोस्तों अभी जो है मैं घास लेकर आया हूँ, और कल से माशाल्लाह इधर बारिश हो रही है, गर्मी जो है ख़त्म हो चुकी है, अभी भी थोड़ी थोड़ी बारिश आ रही है। और कपड़ों की हालत चेक करें। अभी मैं आया हूँ घास लेकर दोस्तों। तो आज जुम्मा है, क्योंकि जुम्मे की तैयारी करेंगे, अपनी जो है बियर काटेंगे, यानी कि दाढ़ी को है थोड़ा सेट करेंगे मशीन के साथ। माशाल्लाह व्यू चेक करें, ऊपर हल्के हल्के बादल हैं और थोड़ी थोड़ी बारिश अभी भी आ रही है। वो हमारा देखें घास वाला जो है रिक्शा खड़ा है, और दोस्तों ये हमारा घर है। दोस्तों यहाँ पर बच्चे जो हैं वॉलीबॉल खेल रहे थे, अभी तो मैं इनके साथ थोड़े से खेलूँगा। फेंको। दोस्तों मशीन जो है मैंने सुबह चार्जिंग पर लगा दी थी, तो अभी जो है मैं अपनी दाढ़ी को सेट कर Yeah, I'm about to fade away, 'cause every time. तो दोस्तों माशाल्लाह दाढ़ी शाड़ी मैंने सेट कर ली है। तो मैंने जो मशीन ली थी वो कैमी की मशीन है, तकरीबन 1200 रुपये की मैंने ली थी। तो माशाल्लाह अब ठीक हो गई है, और अब मैं इंशाल्लाह खाना खाऊंगा दोपहर का, और उसके बाद जुम्मे की तैयारी करूंगा और फिर चलेंगे जुम्मे पे। But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to grey as you fade away, as you fade away. Yeah, I'm about to fade away, 'cause every time I wake up I feel like it's Monday. दोस्तों जुमे के लिए जो मैं तैयार हो चुका हूँ, और माशाल्लाह अभी जो जा रहा हूँ जुमा पढ़ने। और बताएं कि मेरा जो है दाढ़ी का कैसा लगा आपको कटिंग। ये देखें माशाल्लाह मैंने खुद ही की है, ये देखें। और मस्जिद हमारे घर से तकरीबन नज़दीक ही है। तो अभी मैं जा रहा हूँ जुमा पढ़ने, और बारिश भी थोड़ी थोड़ी शुरू हो चुकी है, और मौसम जो है माशाल्लाह ठंडा हो चुका है। तो चलो चलते हैं जुमे। माशाल्लाह जुम्मा जो है हमने पढ़ लिया है, और जुम्मे के टाइम माशाल्लाह बहुत ज़्यादा यहाँ पर बारिश आई है। ये देखें 3 दिन हो गए यहाँ पर बारिश आ रही है, और सैलाब आने का ख़तरा है हमारे इलाके में। तो अभी मैं जल्दी जल्दी घर जा रहा हूँ। तो दोस्तों ये जो मैंने कैप सिर पर ली हुई है, ये ना समझना कि ये गया खाली तो और मस्जिद से उठा कर ले आया है। तो ये जो मैं ले रहा हूँ ये है राणे आसिफ मेरे दोस्त की। तो हमने इकट्ठा जुमा अदा किया है, और अभी जा रहे हैं घर। तो इसकी मैं जो है कैप ये देखें आप लोगों के सामने वापस कर रहा हूँ। माशाल्लाह 3 दिन हो गया, बहुत ज़्यादा बारिश आ रही है। ये देखें ऊपर अभी भी बादल हैं हर तरफ। दोस्तों ये देखें अभी तक यहाँ पर जो है बारिश का पानी खड़ा है सड़कों पर। दोस्तों ये देखें सड़कों पर भी पानी खड़े हो चुके हैं, और माशाल्लाह ऊपर बादल जो है इधर जा रहे हैं उधर जा रहे हैं माशाल्लाह।
दोस्तों हमारे इलाके में जब ये बारिश का मौसम होता है तो हमें ऐसा लगता है कि हम मरी में आ चुके हैं। माशाल्लाह ये व्यू चेक करें दोस्तों, ये देखें। तो दोस्तों माशाल्लाह थोड़ी थोड़ी बारिश, ठंडी ठंडी हवा, और वो भी गर्मी के मौसम में। आहा, जुमा पढ़कर घर जो है हम पहुंच चुके हैं। हाय हाय, हमारा जो है पर्सनल गाड़ी जो हमारी, ये देखें गीली हो चुकी है बारिश में। ये बेचारी, क्योंकि इसकी कोई जगह खड़े करने की है नहीं, तो ये यहीं पर बारिश में खड़ी रहती है। आह, पूरा आ जाएगा। दोस्तों शाम का टाइम हो चुका है और इधर जो है तकरीबन कल से बारिश शुरू हुई थी और नॉन स्टॉप बारिश आई है, और आज 2 बजे बारिश रुकी है। तो भैंसों के नीचे जो है पानी खड़ा हो चुका था। तो अभी हमने उनको चारा डाला है, और चारा डालने के बाद उनके नीचे जो है सूखी रेत डाली है। सूखी नहीं बल्कि यही, क्योंकि उनके जो नीचे पानी और कीचड़ बन चुका था तो वो खुश्क हो जाए, और वो हमने डाल दिया। तो दोस्तों व्लॉग का करते हैं यहीं पर एंड। मेरे चैनल को कर लें सब्सक्राइब, फैमिली मेम्बर में शेयर करते हैं, और बहुत सारा प्यार, शुक्रिया, थैंक यू।